क्या आप जानते हैं जब पृथ्वी पर पानी था ही नहीं तो पहली बार बारिश कैसे हुई थी? दरअसल आज से 4 अरब साल पहले हमारी पृथ्वी का जन्म हुआ था। जन्म के बाद बहुत सारे उल्का पिंड पृथ्वी से टकरा रहे थे और उन्हीं उल्का पिंडों में से किसी पर पानी था और यही पानी चट्टानों के अंदर जाकर समा गया। समय के साथ पृथ्वी पर ज्वालामुखी फटने लगे। ज्वालामुखी की गर्मी की वजह से चट्टानों में जमा हुआ पानी वाष्प के रूप में पृथ्वी के वायुमंडल में जमा हो गया और कुछ समय बाद जब पृथ्वी ठंडी हुई तब बादलों में जमा पानी वर्षा के रूप में पृथ्वी पर गिरने लगा। यह बारिश 1 या 2 दिन नहीं बल्कि धरती पर लगभग 10 लाख साल तक चली थी। इसी बारिश की वजह से महासागरों का निर्माण हुआ।